हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। तो स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। तो फाइनली दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं 2025 लेटेस्ट मॉडल रॉयल इनफील्ड हंटर 350 सेकंड टॉप मॉडल का डैपर व्हाइट कलर, जो कि सबसे सस्ता मॉडल है रॉयल इनफील्ड हंटर 350 के। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं सेकंड टॉप मॉडल की 2025 लेटेस्ट ऑन रोड प्राइस कितनी है, बाइक आपको कितने का माइलेज निकाल कर देती है, फीचर्स आपको क्या कुछ मिलने वाले हैं, उसके बारे में आज अपन इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा वॉच करिए। सबसे पहले बात कर लेते हैं इस बाइक की ऑन रोड प्राइस की। तो सेकंड टॉप मॉडल की ऑन रोड प्राइस की बात करूँ तो ये बाइक आपको 2,04,000 रुपए की ऑन रोड मिल जाती है जयपुर सिटी के अंदर। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस बाइक की फ्रंट प्रोफाइल से यहाँ पर आपको कुछ इस तरह की देखने को मिलती है। की के ऊपर आपको आरई की ब्रांडिंग मिल जाती है। जैसे ही आप इस बाइक के इग्निशन को ऑन करते हो तो इसके फ्रंट में आपको जो हेलोजन पार्किंग लाइट मिलती है, लाइट ये ऑन जाती है। हेलोजन हेडलाइट सेटअप के साथ में आपको बाइक मिलती है। इंजन स्टार्ट होते ही इस बाइक की जो हेलोजन हेडलाइट है ये ऑन हो जाती है। तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको इस बाइक का फ्रंट से मिल जाता है। साइड में आपको नॉन फ्लेक्सिबल हेलोजन टर्न इंडिकेटर इस बाइक के अंदर मिल जाता है। हजार्ड का ऑप्शन आपको इस बाइक के अंदर मिल जाता है, जिससे आप इस बाइक के चारों इंडिकेटर को एक साथ ऑन कर सकते हो। इसकी फ्रंट प्रोफाइल के अंदर आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिल जाते हैं। 41 mm फॉर 130 mm ट्रेवल सस्पेंशन के ऊपर आपको रबड़ देखने को मिल जाती है, जो बारिश वगैरह से डस्ट वगैरह से इस बाइक के सस्पेंशन को प्रोटेक्ट करती है। फाइबर बॉडी पार्ट के साथ में आपको इस बाइक के फेंडर मिल जाते हैं। सस्पेंशन के दोनों तरफ आपको रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाता है। इसकी फ्रंट में आपको 300 mm की डिस्क मिल जाती है। अलॉय व्हील आपको इस बाइक के अंदर मिल जाता है। इसके फ्रंट में टायर सेक्शन की बात करूँ तो 110/70/17 इंच के ट्यूबलेस टायर आपको इस बाइक की फ्रंट प्रोफाइल के अंदर मिल जाते हैं। साइड में आपको रॉयल इनफील्ड की ब्रांडिंग देखने को मिलती है, जो कि आपको स्टिकर के फॉर्म में मिलने वाली है कुछ इस तरीके की। इस बाइक की फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करूँ तो 13.5 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको इस बाइक के अंदर मिल जाती है। ऊपर तरफ को E20 का अपडेट मिल जाता है। आने वाले टाइम में आप इस बाइक को इथेनॉल मिक्स पेट्रोल से भी चला सकते हो। तो एक बड़े अपडेट के साथ में आपको बाइक मिलने वाली है। अब बात कर लेते हैं इस बाइक के इंजन की। तो इसके अंदर आपको 350 सीसी का एयर ऑयल कूल इंजन मिल जाता है, जो 20.21 bhp की पावर जनरेट करता है। 27 Nm का टॉर्क जनरेट करता है। इस बाइक के माइलेज की बात करते हैं, बाइक आपको 35 kmpl तक का माइलेज निकाल कर दे देती है। टोटल 5 स्पीड गियरबॉक्स आपको इस बाइक के अंदर मिल जाते हैं। इस बाइक के अंदर आपको 181 kg का करवेट मिलने वाला है। 765 mm की सीट हाइट आपको इस बाइक की मिल जाती है। सिंगल सीट के साथ में आपको बाइक मिलने वाली है। दोस्तों अगर आपकी हाइट 5 फीट 5 इंच है, 5 फीट 6 इंच है, तो भी आप इस बाइक को इजीली राइड कर सकते हो। आपको इस बाइक को चलाने में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली। तो दोस्तों शॉर्ट राइडरों के लिए बाइक एक नंबर ऑप्शन हो जाती है। नीचे की तरफ को रॉयल इनफील्ड हंटर 350 की ब्रांडिंग मिल जाती है। पिलियन के लिए एडिशनल फुटरेस्ट आपको यहाँ पर मिल जाता है। रियर प्रोफाइल के अंदर आपको 6 स्टेप एडिशनल प्रीलोडेड सस्पेंशन मिल जाता है। इसके रियर में आपको 270 mm की डिस्क मिल जाती है। इसके रियर में आपको 140/70/17 इंच के वाइड टायर मिल जाते हैं। ट्यूबलेस टायर आपको इस बाइक के रियर प्रोफाइल के अंदर मिल जाते हैं। अब बात कर लेते हैं इसकी बैक प्रोफाइल की। तो इसके बैक में आपको 2 पीस ग्रेवल देखने को मिलते हैं कुछ इस तरीके के। नीचे की तरफ को गोल्ड सी टेल लाइट मिल जाती है। नॉन फ्लेक्सिबल हेलोजन टर्न इंडिकेटर, नीचे की तरफ को रिफ्लेक्टर, नंबर प्लेट माउंटर मिल जाता है। दोस्तों फुली स्पोर्टी प्रोफाइल के साथ में आपको ये बाइक मिलने वाली है। अब बात कर लेते हैं इस बाइक के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की। तो इसके अंदर आपको डिजिटल प्लस एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर कंबाइन मिल जाता है। यहाँ पर आपको स्पीडोमीटर, लो फ्यूल वार्निंग, गियर शिफ्ट इंडिकेटर, न्यूट्रल लाइट, चेक इंजन लाइट, एविस लाइट, लो बैटरी वार्निंग, ट्रिप 1 ट्रिप 2, डिजिटल क्लॉक, 120 km/h की टॉप स्पीड आपको इस बाइक की मिल जाती है। साइड में आपको आई बटन मिल जाता है, जिससे आप इस बाइक के ट्रिप 1 ट्रिप 2 एंड डिजिटल क्लॉक को भी एडजस्ट कर सकते हो। सिंगल हॉर्न आपको इस बाइक के अंदर सुनने को मिलने वाला है कुछ इस तरीके का। दूसरी तरफ आपको यहाँ पर इंजन क्लच स्विच मिल जाता है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके का स्पोर्टी एग्जॉस्ट नोट आपको इस बाइक का सुनने को मिल जाता है। तो दोस्तों अगर आपका बजट कम है ना, आप लो बजट के अंदर 350 सीसी सेगमेंट के अंदर रॉयल इनफील्ड की स्पोर्टी बाइक ढूंढ रहे हो, तो बाइक आपके लिए एक नंबर ऑप्शन होने वाली है। तो दोस्तों ये था 2025 लेटेस्ट मॉडल रॉयल इनफील्ड हंटर 350 डैपर व्हाइट कलर का एक स्मॉल सा रिव्यू। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि ऐसे ही बाइक रिलेटेड इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको हमारे चैनल पर देखने को मिलता है।